दोस्तों पहले इस वीडियो को देखो। ओ भाई, ये क्या कर रहा है भाई? ऊँट को लिटाल के घन क्यों चला रहे हैं इनके ऊपर? ओहो यार, ऐसा नहीं करना चाहिए यार बेजुबान जानवरों के साथ यार। ये भाई क्यों मार रहा है इसको? मार रहा है कि ये प्यार कर रहा है? मेरी समझ में नहीं आ रहा है। ओह भाई, कमाल हो गया। ये भाई तो प्यार कर रहा है और ऊँट को चेक कर रहा था कि ये मुझसे कितनी मोहब्बत करता है। मेरे कहने से ये कुर्बान होने को तैयार होता है या नहीं। अरे वाह यार, ऊँट तो बिल्कुल तैयार हो गया। ये है जानवरों की मोहब्बत। और इंसान पता नहीं कैसे हो रहे हैं।